नमस्कार, मेरा यूट्यूब चैनल सक्सेस मेडिसिन ऑफ डिजीज़ से आपको संदेश दे रहा है। महिला को गर्भ में बच्चा अवस्था में बच्चा आने के बाद अगर खांसी हो जाएगा तो क्या इलाज करना है। इसमें कैप्सूल मॉक्स एमोक्सिसिलिन 500 mg दिन में 3 बार खाना खाने के बाद और डाबर कंपनी का कफ सिरप हनी टास दिन में 2 बार व 3 बार 2-2 चम्मच खाना खाने के बाद इसको लेंगे तो पूरा ठीक हो जाएगा और इसमें बच्चे को हानि भी नहीं पहुंचेगा। और आपको अगर खांसी हो गया तो आप पहले ही आपको सलाह देंगे कि आप दवाई डॉक्टर द्वारा ही दिखा के कराइए। नमस्कार।